अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं JNN न्यूज़ HD और मैं हूं सादिया बतूल। नजर डालते हैं आज की अहम तरीन खबरों पर। सेगून रिपोर्ट। मोहम्मद अली मंगनीजो सेगून के इलाके में आने वाले सैलाब के बाद मुख्तलिफ वबाई बीमारियां तेज़ी से फैलने लगी हैं। डॉक्टर आसिफ मरकन के मुताबिक मेडिकल कैंप पे आने वाले मरीजों में मलेरिया, गैस्ट्रो, खारिश, जल्दी अमराज, नमूनिया समेत कई बीमारियों के केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जो सैलाब मुतासरीन के लिए एक बड़ा खतरा बनता जा रहा है। अमन चना बचाओ बंद पे कायम मुफ्त मेडिकल कैंप में डॉक्टर्स और रजाकारों की टीम मुतासरीन को इलाज और अद्वियात फराहम कर रही है। रेस्क्यू 1122 इमरजेंसी ने कहा कि सिंध हुकूमत की जानिब से शुरू की गई ये सर्विस गरीब और मुस्तहिक अफराद के लिए बेहतरीन कदम है। उन्होंने बताया कि रेस्क्यू गाड़ी में डिलीवरी से लेकर इमरजेंसी वार्ड तक की तमाम सहूलियात दस्तियाब हैं। इस मौके पर समाजी कारकुन निज़ामुद्दीन करल का कहना था कि सिंध हुकूमत को सैलाब मुतासरीन की मज़ीद मदद करनी चाहिए, क्योंकि सरकारी सतह पर कायम रिलीफ कैंपों से मुतासरा अवाम को कोई ख़ास फ़ायदा नहीं पहुँच सका। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए हमारा चैनल JNN न्यूज़ HD।